हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। तो बेसिकली आज हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं जीएसटी जीएस फाउंडेशन पेन ड्राइव कोर्स का। तो पहले ये बैग आया है एक, जिस पे जीएसटी का लोगो, और ये बैग है जो कि जीएसटी की तरफ से मिलता है। और इसके नीचे है ये क्या है, तो ये है मेन्यू है कैसे पेन ड्राइव का यूज करना है। पहले पेन ड्राइव में कितने लेक्चर हैं, किस सब्जेक्ट की है, टोटल 9 पेन ड्राइव है। तो ये मेन्यू ही है। तो इसके ऊपर लिखा हुआ क्लासेस कैसे करनी है, किस पे सपोर्ट करेगा, ये किस पे नहीं करेगी। तो ये है पेन ड्राइव जो कि हमारा मेन पोर्शन है। इसी के सहारे हम लोग स्टडी करने वाले हैं। तो बेसिकली ये जीएस फाउंडेशन का बैच है जो कि ट्रिस्टी की तरफ से चलाया जाता है। बहुत सारे कोचिंग चलाते हैं लेकिन ट्रिस्टी का फेमस है। सो बेसिकली पेन ड्राइव आती है। तो नंबर ऑफ पेन ड्राइव से आई थिंक कितनी है काउंट करते हैं। वो 1 2 3 4 5 6 7 8 9। तो नंबर ऑफ पेन ड्राइव 9 है। तो पेन ड्राइव की संख्या 9 रहती है, जो कि जीएस फाउंडेशन का आपका जीएस का पोर्शन कंप्लीट है। तो और उसके फाउंडेशन बुक के साथ फाउंडेशन बैच के साथ आपको कुछ बुक्स मिलती है जो कि इस प्रकार है। तो टोटल काउंट करता हूँ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20। तो नंबर ऑफ बुक्स 20 एंड सो बेसिकली जीएस फाउंडेशन बैच का टोटल प्राइस है 1,00,000 रुपए, पेन ड्राइव कोर्स हो या ऑनलाइन। लिखने के बाद जीएस का चारों पेपर का टेस्ट बुक होगा। ये तो राइटिंग सीट है भाई साहब। इस पे आप टेस्ट लिखेंगे जो कि आप पोस्ट ऑफिस द्वारा डिस्ट्रिक्ट को पोस्ट कर सकते हैं, जिससे चेकअप होने के बाद ये आएगी। तो ये कुछ बुकें हैं। ये है समान विज्ञान एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी, जिसमें साइंस एंड टेक के बारे में लिखा हुआ है, जो कि आपने क्लास 11 12 10th 9th में पढ़ा होगा, जो कि वही सफिशिएंट है। और ये बुक है भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति। ये इंडियन हिस्ट्री एंड आर्ट एंड कल्चर का बुक है, जो कि प्रीवियस ईयर के साथ है। तो यह है गवर्नेंस एंड इंटरनल सिक्योरिटी। तो यही एंड आपदा प्रबंधन का क्लास नोट्स है, जो कि क्लास जो कवर होगी उसके सहायता से हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे। तो ये बुक्स हैं भारतीय कला संस्कृति, भारतीय संविधान का राज्य व्यवस्था, भारतीय समाज एवं सामाजिक न्याय, इंडियन साइंस एंड टेक के बारे में है। तो ये है इथिक्स, जो कि पेपर 4 है, जो कि एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। ये है अंतर्राष्ट्रीय संबंध, इंटरनेशनल रिलेशन एंड ज्योग्राफी एंड पर्यावरण, और इंडियन इकोनॉमिक क्लास नोट्स। और ये प्रीलिम्स का प्रैक्टिस सेट है, जो कि पर्यावरण एवं भूगोल का है, भारतीय अर्थव्यवस्था का है। और नीचे मेंस कैप्सूल है, जो कि मेंस के अकॉर्डिंग डिज़ाइन किया गया है। तो नंबर ऑफ बुक्स अबाउट 16 to 20 है।